નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ ઓશિયન કોચિંગ ક્લાસીસ પર મિત્રો ધોરણ સાતની હિન્દી વિષયની તારીખ એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજની જે એકમ કસોટી છે તેની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક છે તેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોવાના છે મિત્રો આપણે આ ચેનલ ઉપર ધોરણ સાતની અત્યાર સુધીની જેટલી પણ એકમ કસોટીઓ લેવાય છે તે બધી જ એકમ કસોટીઓના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયોને પીડીએફ મુકાઈ ચૂક્યા છે અને આવનારી એકમ કસોટીના વિડીયો અને પીડીએફ પણ મુકાઈ જશે તો જરૂરથી આ દરેકે દરેક એકમ કસોટીઓના વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરી લેજો જે તમારી પ્રથમ સત્રાંત પરીક્ષા માટે તમને ખૂબ ઉપયોગી છે साबित થશે અને આ જે વિડિયો અને પીડીએફ છે તે મેળવવા માટે આપણા WhatsApp ગ્રુપમાં જોડાઈ જજો WhatsApp ગ્રુપમાં જોડાવાની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે ચાલો તો આપણે શરૂ કરીએ ધોરણ 7 વિષય હિન્દી 21/9/2024 ના રોજની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક છે તેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન એમાં પ્રશ્ન નંબર એક નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ જેના કુલ 5 ગુણ છે એમાં વિભાગ 1 गुब्बारे हवा में क्यों उड़ रहे हैं गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि उनमें गैस भरी हुई है बीजो सवाल चिड़िया खुशी के गीत कब गाती है तो चिड़िया बहुत सवेरे खुशी के गीत गाती है सेठ ने बंजारे के साथ कौन सी शर्त रखी तुम अपना कुत्ता जमानत के रूप में रख दो यह शर्त रखी चौथों लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े रहते हैं तो लोग ट्रेन सर्कस प्रदर्शनी और सिनेमा के टिकट के लिए खड़े रहते हैं त्यार पशी पाँचवा सवाल हिंद देश के निवासी काव्य में किन किन नदियों का उल्लेख है गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी आदि नदियों का उल्लेख है यार पीछे विभाग बे एम पहले सवाल टायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा तो जवाब अवश्य टायर फटने से रिक्शा और कारों पर प्रभाव नहीं पड़ा बीजो सवाल सुबह होने पर प्रकृति में कैसे बदलाव होते हैं तो सुबह होने पर आकाश में तारे छिप जाते हैं रात का अंधेरा दूर होने लगता है पूर्व दिशा में सूर्योदय के पहले लाली छा जाती है पंछी चहचहाने चा लगते हैं कलिया खिलने लगती है फूलों की सुगंध हवा में फैलने लगती है इस प्रकार सोई हुई प्रकृति झाग उठती है और वातावरण में ताजगी का अनुभव होता है त्रिजु सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया सेठ के यहाँ चोरों ने डाका डाला था कुत्ते ने चोरों का पीछा किया चोरों ने दूर जंगल में जाकर सारा माल जमीन में गाड़ दिया फिर वे भाग गए कुत्ता सेठ जी को जंगल में ले गया और भोंक भोंक कर वह जगह बताने लगा जहाँ चोरों ने माल गाड़ा था थोड़ा खोदने पर ही चुराया गया सारा माल सामान मिल गया सेठ जी की खुशी का पार न रहा कुत्ते की वफादारी पर मुग्ध होकर सेठ जी ने उसे मुक्त कर दिया चौथू फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं तो फूल रंग बिरंगे होते हैं उनमें से मन भावनी सुगंध निकलती है फूल प्राकृतिक गहनों का काम करते हैं फूलों के तोरणों से स्थान और फूलों की मालाओं से मूर्ति की शोभा बढ़ जाती है फुलहार का उपयोग विशिष्ट व्यक्ति का सम्मान करने में होता है अपने इन गुणों और उपयोगों के कारण फूल सबको अच्छे लगते हैं पांचवा सवाल हिंदवासियों में कैसी विविधताएं हैं तो हिंदवासी अलग अलग रंग और रूप के हैं उनके पहनावे अलग अलग है वे अलग अलग भाषा बोलते हैं वे अलग अलग धर्मों को मानते हैं इस प्रकार हिंदवासियों में अनेक प्रकार की विविधताएं पाई जाती है त्यार पक्षी विभाग त्रण एम पहला सवाल टायर क्यों फटा टायर पुराना था इसलिए हवा अधिक भर जाने से फट गया बीजो सवाल पृथ्वी पर हरियाली कब छा जाती है वर्षा ऋतु में धरती को पानी मिलता है वीरान पड़ी धरती पर घास उगती है सूखे पौधे हरे और उठते हैं पेड़ों को नया जीवन मिलता है उनके हर पत्तों की शोभा बढ़ती है उसके हर पत्तों की शोभा बढ़ती है इस प्रकार वर्षा ऋतु में पृथ्वी पर हरियाली छा जाती है समाधि क्यों बनाई जाती है किसी विशिष्ट व्यक्ति या प्राणी की याद कायम रखने और उसके प्रति अपना प्रेम तथा सम्मान प्रकट करने के लिए उसकी समाधि बनाई जाती है। चौथा ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से किस प्रकार श्रेष्ठ बनाया है? ईश्वर ने मनुष्य को सोचने, विचारने और कल्पना करने के लिए मस्तिष्क दिया है। उसने मनुष्य को उसके अच्छे बुरे का निर्णय करने के लिए विवेक बुद्धि दी है। वाणी का वरदान भी केवल मनुष्य को ही मिला है। मनुष्य जैसा सुंदर शरीर किसी दूसरे प्राणी का नहीं है इस प्रकार ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणी से श्रेष्ठ बनाया है पांचवा सवाल माला में कौन कौन से फूल एक रूप हुए हैं माला में बेला गुलाब जूही चंपा चमेली आदि तरह तरह के फूल एक रूप हुए हैं त्यार त्यारे विभाग चार पहलू कुंजड़ी कहाँ कहाँ जा सकती है तो कुंजड़ी अपनी सब्जियाँ बेचने के लिए घर घर और गली गली जा सकती है बीजो सवाल हरियाली कहाँ कहाँ दिखाई देती है वर्षा ऋतु आने पर मैदान में हरी घास उगाती है खेतों में हरी फसलें लहलहाती है हरे भरे पेड़ पौधे झूम उठते हैं बागों और जंगलों में भी हरियाली की बाहर छा जाती है सूखे पर्वत हरे हो जाते हैं इस प्रकार वर्षा ऋतु में धरती पर जहाँ देखो वहाँ हरियाली दिखाई देती है त्रीजों सवाल सेठ ने बंजारे के साथ कौन सी शर्त रखी तुम अपना कुत्ता जमानत के रूप में रख दो यह शर्त रखी चौथा सवाल धूम्रपान वर्जित है कहाँ कहाँ लिखा होता है धूम्रपान वर्जित है ऐसा बसों और रेलगाड़ी जैसे सार्वजनिक वाहनों में लिखा होता है अस्पतालों सिनेमागृहों और दवाखानों में भी धूम्रपान न करने की चेतावनी दी जाती है बाग बगीचे पुस्तकालय प्रतीक्षालय धर्मशाला और सार्वजनिक शौचालय आदि स्थानों पर ऐसी पट्टियाँ लिखी होती है पाँचवा सवाल नदियों से हमें क्या संदेश मिलता है हमारे देश में अनेक नदियाँ हैं उद्गम स्थान अलग अलग है वे अलग अलग मार्गों से बहती है लेकिन अंत में वे सागर में मिलकर एक हो जाती है इन नदियों से हमें यह संदेश मिलता है कि जैसे नदियां अलग अलग होकर भी एक हो जाती है उसी तरह हम भारतवासी अलग अलग होने पर भी एक होकर रहे त्यार पछी से विभाग पाँच हमें पहलो सवाल सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीज़ों के नाम लिखिए तो फल गुब्बारे मिठाई खिलौने कपड़े और पुस्तक बारिश न होने से क्या होता है बारिश न होने से सूखा पड़ जाता है पेड़ पौधे सूखने लगते हैं और पीने के पानी की तंगी हो जाती है तीजो सवाल बिना बी, सोचे समझे काम करने से क्या हानि होती है गलतियाँ होने की संभावना बढ़ जाती है समय और संसाधनों की बर्बादी होती है काम अधूरा या गलत दिशा में हो सकता है जिससे अपेक्षित परिणाम नहीं मिलते मकान मालिक क्यों हंसने लगा मकान मालिक किराएदार के बेटे से यह सुनकर हंसने लगा कि पिताजी कहते हैं कि वे घर पर नहीं है सभी धर्मों का सार क्या है सभी धर्मों का सार एक ही है मनुष्य को बुराइयों से दूर रखना और उसे उन्नत बनाना મિત્રો ધોરણ સાતની તારીખ એકવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજની હિન્દી વિષયની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકની સોલ્યુશન છે તેની પીડીએફ મેળવવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળે આપેલી છે તો જરૂરથી એ લિંક ઉપર ક્લિક કરી અને આ સમગ્ર સોલ્યુશનની પીડીએફ જે છે તે મેળવી લેજો એ તમારી પરીક્ષા માટે તમને ખૂબ જ ઉપયોગી સાબિત થશે અથવા તો આપણા વોટ્સઅપ ગ્રુપની અંદર જોડાઈ જજો વોટ્સઅપ ગ્રુપમાં જોડાવા માટેની લિંક પણ તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે જેથી કરીને તમે આ હિન્દી વિષયની જે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે તેની પીડીએફ મેળવી શકો त्यारछी छश्न नंबर बे मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग कीजेलू कोई चारा न होना यानी कि कोई उपाय न होना वाक्य बन से बारिश इतनी तेज हो रही थी कि हमें घर पर रुकने के अलावा कोई चारा न खा मार खा जाना यानी कि नुकसान होना वाक्य वाकयावश्य सूखे के कारण किसानों को बहुत मार खानी पड़ी गुणों की खान होना यानी कि बहुत गुणी वाक्यावश्य आप तो सचमुच गुणों की खान है नौ दो ग्यारह होना यानी कि भाग जाना वाक्य वाक्यावश्य पुलिस के आने के पहले ही अपराधी नौ दो ग्यारह हो गए ડાકા ડાલ ચોરી કરના લુટન કરના વાય કલ રાત વાક્ય અવશે લડકે સ્મરણ શક્તિ દેખ કર શિક્ષક હક્કાબક્કા રહ્યા ફુટી કોડી ના હો યા બહુ ગરીબ હોના વાવશે લડકા મિઠાઈ કેસે લેતા પાસ તો ફુટી કોડી ભી નહી થઈ પાણી પાનિ હો જાન બહુ લજ્જિત હો વાવશે अपना झूठ पकड़ा गया तब लड़का पानी पानी हो गया आव देखा न ताव यानी कि सोच विचार किए बिना वाक्यावश्य सेठ जी ने आव देखा न ताव और गरीब किसान पर गोली चला दी कोई चारा न होना यानी कि कोई उपाय न होना वाक्यावश्य कर्ज लेने के सिवाय गुप्ता जी के लिए और कोई चारा नहीं था विभाग त्रण हृदय हिला देना यानी कि हृदय को द्रवित कर देना वाकयावश्य शहीदों की ये कहानियाँ हमारे हृदय हिला देती है अक्का बक्का रह जाना यानी कि कोई उपाय न होना वाक्य वाक्यावश्य कर्ज लेने के सिवाय गुप्ता जी के लिए और कोई चारा नहीं था फुट फुट कर रोना यानी कि बहुत अधिक रोना वाक्य वाक्यावश्य बेटे के मरने की खबर सुनकर माँ फुट फुट कर रोई रफू चक्कर हो जाना यानी कि अचानक भाग जाना या गायब हो जाना वाक्य वाक्यावश्य जैसे ही चोर का पता चला चोर मौके से रफू चक्कर हो गया जबान काट लेना यानी कि वचन भंग करना वाक्यावश्य मैंने सोचा न था कि मित्र होने पर भी वह जबान काट लेगा त્યાર પછી છે વિભાગ 4 мар ખાજાનાની કે નુકસાન હોના વાક્યવશે સુખે કે કારણ કિસાનો કો બહુત марખાની પડી ગુણો કી ખાન હોના એટલે કે બહુત ગુણી વાક્યવશે આપ તો સચમોજ ગુણો કી ખાન હે ફુટ્ટીકોડી ના હોના એટલે કે બહુત ગરીબ હોના પાસ મે પૈસા ના હોના વાક્યવશે લડકા મીઠાઈ કે સે લેતા ઉસકે પાસ તો ફુટ્ટીકોડી ભી નહી થી પાણી પાણી હો જના એટલે કે બહુત લજ્જીત હો જના ફટફટ કરロナ એટલે કે બહુત અધિક રロナ ત્યાર પછી છે વિભાગ 5 છુમંતર હોના એટલે કે અચાનક ગાયબ હો જના या समाप्त हो जाना वाकयावश्य जैसे ही पुलिस आई सारे बदमाश छू मंत्र हो गए दंग रह जाना यानी कि आश्चर्य लोटरी जीतने की खबर सुनी तो वह दंग रह गया आठ आठ यानी कि अत्याधिक दुख में रोना वाक्य वाक्यवश्य परीक्षा में असफल होने पर वह आठ आठ आंसू रोने लगा दुम दबाकर भागना यानी कि डर के कारण भाग जाना वाक्य वाकयावश्य जब चोरों ने पुलिस को आते देखा तो वे दुम दबाकर भाग गए मुंह देखते रह जाना यानी कि निराशा निराश या आश्चर्य से कुछ न कर पाना वाक्य जैसे ही ट्रेन चल पड़ी बिना टिकट खरीदे वह प्रश्न नंबर विमान चलाती है तो देविका व्यक्तिवाचक संज्ञा फूल सबको अच्छे लगते फूल जातिवाचक संज्ञा हमें अहिंसा के पद पर चलना चाहिए अहिंसा भाववाचक संज्ञा सभा में कई लोग इकट्ठे हुए सभा समूहवाचक कुत्ता वफादार प्राणी है कुत्ता जातिवाचक गाय हमारी माता है गाय जातिवाचक दिव्या बाजार जा रही है दिव्या व्यक्तिवाचक हमारे व्यवहार में विनम्रता होनी चाहिए विनम्रता भाववाचक बच्चों की टोली होली खेलने निकली तो टोली है समूहवाचक हिमालय ऊंचा पर्वत है तो हिमालय व्यक्तिवाचक त्यार नीम गुणकारी पेड़ है तो नीम ए व्यक्तिवाचक संज्ञा नदी को लोकमाता कहते हैं नदी जातिवाचक लोकसभा लोकसभा में जा रहे हैं सभा समूहवाचक क्षमा विरोका आभूषण है क्षमा भाववाचक छात्र पढ़ रहे हैं छात्र भाववाचक संज्ञा त્યાર પછી છે વિભાગ 4 બંદલ ઉછલ રહે છે તો બંદર જાતિવાચક તાજમહેલ બહુત સુંદર હે તાજમહેલ વ્યક્તિવાચક અમે સત્ય કા આચરણ કરના ચાહે સત્ય ભાવવાચક દુર્ઘટના હોને પર લોકો કી ભીડ જમા હોઈ તો ભીડ સમુવાચક પહાડ કી ચડાઈ બહુત કઠિન હે ચડાઈ ભાવવાચક સંગના ત્યાર પછી છે વિભાગ 5 رونક ભડ રહી હે તો رونક વ્યક્તિવાચક મનુષ્ય મહાન બન સકતા હે મનુષ્ય જાતિવાચક મહાત્મા બુદ્ધ ને શાંતિ કા संदेश दिया शांति भाववाचक बच्चों की टोली शोर मचा रही है तो टोली समूहवाचक हमें सच्चाई का साथ देना चाहिए सच्चाई भाववाचक ત્યાર પછી કહ્યું છે કે વિધાન શુદ્ધ રૂપ સે लिखिए જેના કુલ 5 માર્ક્સ છે તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કુંજદિન જે છે ને આ રીતે આવશે કુંજડી सब्जियां बेचती है आप कहां से आ रहे हैं तो आप कहां કહાની ઉપર જે છે આ રીતે ચંદ્રબિંદી આવશે તેના છે લે પ્રશ્નાચિહ્ન આવશે ત્યાર પછી ત્રીજો આપ મેરી ઓર આ જाइए તો અહીં ઓર માં એક જ કાનો આવશે માં ने लड़की को बुलाया तो माँ ने लड़की को बुलाया बुलाई नी जगह बुलाया बुलायावश क्या आपने कमल को पहचाने तो क्या हमने कमल को पहचाना नीनी जगह पहचाना त्यार विभाग बे उसकी खुराक अच्छा है नी जगह अवश्य अच्छी है युद्ध में अशोक की विजय हुई अशोक का नी जगह अशोक की माता पिता की सेवा करना हमारी फर्ज है नि जगह अवश्य हमारा फर्ज है खेल में बड़ी मजा आयावश खेल में बड़ा मजा आया दादी जी ने कहानी सुनाई तो दादी जी ने कहानी सुनाई सुनाया जगह सुनाई विभाग त्र लड़किया खेलती है तो लड़किया खेलती है दीर्घ दीर्घी सेहत के लिए मुस्काना जरूरी है तो सेहत के लिए मुस्कुराना जरूरी है अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत तो अब पछताए पछताए में ऊपर चंद्रबिंदी नहीं हो तो क्या जब चिड़िया चुग गई खेत लाखा चकित हो गई हो गई नीचे की अवश्य हो गया मीनी कितनी मधुर गाती है तो मीना कितना मधुर गाती है चलो त्यार पीछे छे विभाग चार हम गाना गा रहा हूँ नीचे की अवश्य मैं तुम्हारी आंख अच्छा है नीचे की अवश्य अच्छी है उसकी नाक लंबा है नीचे की अवश्य लंबी है इमली खट्टा है नीचे की अवश्य खट्टी है मुक्त होने से कुत्ता खुश हो गई गई नी जगह हो गया त્યાર પછી છે વિભાગ 5 વેદાંત દોડ રહી છે ની જગ્યાએ આવશે રહા છે ત્યાર પછી છે ધરતી પર بارش गिर रहा है ની જગ્યાએ આવશે રહી છે ત્યાર પછી છે શિકારીને ગોલી સે हिरની કો मारा તો શિકારીને ગોલી સે हिरની ની જગ્યાએ આવશે हिरની કો मारा આપ મેરી ઓર આ જાઈએ તો આપ મેરી ઓર ઓર માં એક માત્રા આવશે સચ્ચા આદમી સચ્ચે આદમી કી જીત હોતે ની જગ્યાએ સચ્ચા ની જગ્યાએ આવશે સચ્ચે त્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર 5 કાવ્ય પંક્તિઓ કા ભાવાર્થ લખીએ ચાલો તો એમાં પહેલી કાવ્ય પંક્તિ આપી છે જબ બહુત સુબ ચિડિયા ઉઠકર કુછ ગીત ખુશી કે ગાતી હે કલિયા દરવાજે ખોલ ખોલ જબ દુનિયા પર મુસ્કાતી હે તો એનો ભાવાર્થ કે કા પ્રમાણે આવશે ચિડિયા ભોર મે જલ્દી ઉઠકર ઇસ તરહ ચ ચહાને લગતી હે જેસે વે ખુશી કે કુછ ગીત ગા રહી હે કલિયા ભી અપને દરવાજે ખોલ ખોલકર દુનિયા પર મુસ્કાને લગતી હે बीजी काव्य पंक्ति है हिंद देश के निवासी सभी जन एक है रूप रंग वेश भाषा चाहे अनेक है बेला गुलाब जूही चंपा चमेली प्यारे प्यारे फूल गुथे माला में एक है तो जो अब अवश्य भारत देश में रहने वाले सभी लोग एक हैं उनके रंग रूप पहनावा और भाषाएं भले ही अलग अलग हो आ, बेला गुलाब जूही चंपा चमेली आदि फूल अलग अलग होते हैं परंतु ये प्यारे प्यारे, प्यारे फूल माला में गुथने पर एक बन जाते हैं त्यार पछी से विभाग बे तो अँ आप पूछे कि खुशबी खुशबू की लहरें जब घर से बाहर आदोड़ लगाती है हे जग के सिर्जनहार प्रभु तब याद तुम्हारी आती है तो यहाँ आशे कि खुशबू की लहरें फूलों से निकलकर चारों ओर फैलने लगती है इस सृष्टि को रचने वाले है प्रभु यह सब देखकर मुझे याद तुम्हारी आती है त्यार पी बीजू गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी झाके मिल गई सागर में हुई सब एक है धर्म है अनेक जिनका सार वही है पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है तो यहाँ अवश्य गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा और कावेरी अलग अलग नदियाँ हैं मगर सागर में मिलकर वे एक हो जाती है इसी तरह देश प्रेम सभी भारतवासियों को एक बना देता है धर्म अनेक है पर उनका सार तत्व एक है सभी संप्रदाय अलग अलग विशेषता रखते हैं पर उनका ध्येय एक ही है मनुष्य को उन्नत बनाना त्यार पक्षी छभाग त्रन ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ठोकर लाती है जबकि सिर्जनहार प्रभु तब याद तुम्हारी आती है तो अनुभावार्थ से जब ठंडी ठंडी हवा भी पता नहीं कहां से अपने साथ ढेर सारी मस्ती उठा कर ले आती है यह सब्बत देख कर हे सृष्टि के रच, र, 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 रचना करने वाले प्रभु मुझे तुम्हारी याद आती है कोयल की कुकन्यारी पपीहे की टेर प्यारी गा रही तराना बुलबुल राग मगर एक है कोयल की बोली निराली होती है पपीहे की बोली में अपनी मिठास होती है बुलबुल बुल का गीत भी अलग तरह का होता है इन सब पक्षियों को गाने भी अलग अलग होते हैं पर उनका राग एक है ત્યાર પછી વિભાગ ચારની કાવ્ય પંક્તિઓ આપેલી છે જે પણ આપણે ખૂબ સરસ રીતે અહીંયા સમજાવેલી છે તમે જોઈ શકો છો અને ત્યાર પછી વિભાગ પાંચની જે કાવ્ય પંક્તિઓ છે એ પણ આપણે અહીંયા દર્શાવેલી છે તો મિત્રો અહીંયા આપણે આ જે ધોરણ સાતનું હિન્દી વિષયનું જે એકમ કસોટીની ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક છે તેનું આ પ્રશ્ન બેંક છે તે પૂર્ણ કરીએ છીએ મિત્રો આ જે વિડીયો તમને પસંદ આવ્યો હોય તો તમારા દોસ્તો મિત્રો સુધી અવશ્ય શેર કરજો આપણી આ ચેનલ ઉપર ધોરણ સાતની અત્યાર સુધીની બધી જ એકમ કસોટીઓ જે લેવાય છે તેના ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ મૂકી ઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને નો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સ ની અંદર મળી જશે અને સાથે સાથે આ વિડીયો તમારા દોસ્તો મિત્રો સુધી અવશ્ય શેર કરજો જેથી કરીને તેઓ પણ આ સંપૂર્ણ સોલ્યુશન નો અભ્યાસ કરી શકે